ट्रक ड्राइवर्स अपनी भावनाओं का चित्रण करवाने के लिए वो पेंटिंग करवाते हैं। इसके अलावा कुछ अपने जो शौक़ के लिए अपने शेर शायरी अपने जज्बात को ज़ाहिर करने के लिए अपनी भावनाओं को ज़ाहिर करने के लिए कुछ चीज़ें लिखवाते हैं। पार्टी पास नहीं करेगा अगर आप कलर वलर कुछ भी नहीं करवाओगे। Around the world, trucks serve an important utilitarian purpose of carrying goods from one place to another. But in India, they also hold a unique artistic value. Indian trucks are essentially canvases on wheels, an art form that makes elaborate use of paints and constitutes floral designs, calligraphy, and portraits. Trucks were introduced to India by the British during World War II and power the country's economy with transport of goods. As truck drivers spend days on the road, they treat trucks as their homes as well as a place of worship, decorating them with all sorts of colors and typefaces. There are more than 3 million such trucks all across India, making long drives through the country an artistic experience. A lot of these paintworks are functional, like they will have the driver's name, the place where the truck was painted from, the city where they are from, etc. But the driver always has a say on the designs, which is usually a medley of religious symbols evoking nationalism, slogans, or even quotes from Bollywood movies. There's a whole industry dedicated to the truck painting, and I met up with perhaps the most popular truck painter in the country to understand India's truck art. बता सकते ट्रक पेंटिंग काम में आपकी शुरुआत कैसे हुई है, काम में कैसे आया? मैं बचपन में कैलीग्राफी का काम करता था। मेरी माता जी जो है कैलीग्राफी का घर में हमारा उर्दू अरबी का जो किताबत होती है कैलीग्राफी वो काम करती थी, तो मैं उसको लिखने का मुझे शौक़ लगा और आगे चल के वो शौक़ पेंटिंग में बदल गया और मैं पेंटिंग करने लगा। और पेंटिंग करने के साथ साथ मैंने ड्राइंग पेंटिंग सब्जेक्ट भी लिया और मैंने इसमें पढ़ाई भी की और मैं ट्रक आर्ट का काम भी करने लग गया। ट्रक पेंटिंग से ये जो ट्रक आर्टिस्ट रहते हैं उनके साथ आदमी को काम करना पड़ता है और उनसे ट्रक को बॉडी पे जो लेटर स्केच होते हैं वो स्केच करना कैसे सीखना, कलम कैसे चलाई जाए, ये सब सीखना पड़ता है। कुछ हद तक वो प्रैक्टिस करने के बाद उनका हाथ साफ हो जाता है, वो पेंटिंग करने लगता है। इसके अलावा जो पेंटिंग बनती है उसमें आदमी के जैसे चेहरे वगैरह, नाक, मुँह, आँख वगैरह बनाने का तौर तरीके जो होते हैं स्केचिंग करने के लिए वो सीखना पड़ता है। तो इस तरह से आदमी जब वो दोनों काम करता है तो राइटिंग और पेंटिंग दोनों सीख जाता है। Nafis Khan's paintings have drawn international attention, and his rise to popularity has seen him receive trucks from all over the country for painting. मेरे काम में मैं ट्रक के बैक साइड में जो पट्टियाँ रहते हैं उस पर पेंटिंग बनाता हूँ। वो काम मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। राइटिंग के साथ साथ पेंटिंग भी आजकल बन रही है और उसमें वो जो ट्रक ड्राइवर्स रहते हैं वो अक्सर अपने शौक़ या अपने पसंद के हिसाब से हमें जो चीज़ें बताते हैं उन चीज़ों को उस पर पेंटिंग के रूप में बनाते हैं। इस काम में सबसे मुश्किल चीज़ ये है कि इसमें बहुत ज़्यादा समय लगता है। ट्रक एक बहुत बड़ी चीज़ रहती है, इससे पेंटिंग करने में बहुत ज़्यादा समय लगता है और हमें इसमें बहुत ज़्यादा समय देना पड़ता है। He begins by creating white outlines all over the truck.
Once that is done, the truck starts to come to life with his paintbrush. इसमें आउटलाइन ब्लैक की लगा के जो ब्राइट कलर्स रहते हैं सिल्वर, उसकी मीनाकारी का काम होता है बारीक। इसका डेकोरेशन किया जाएगा बारीक बारीक। One common theme that you see in all their trucks is that they are rich in color, brilliant and intensely hued. Truck art always features bright and saturated colors like red, yellow, green, and they are almost never painted independently. There's always a red on a blue, a green on a yellow, and so on, making it all the more aesthetically pleasing. But one more thing I've noticed here is that neutral colors like black and white are rarely used. They're mainly used as shadows or for highlighting. A subgenre of truck art is the truck literature, which consists of writings of popular aphorisms that people live by, societal beliefs, messages of road safety and traffic rules, etc. ट्रक ड्राइवर्स मैसेज तो वो अपने जैसे घर से दूर रहते हैं तो उनको घर परिवार मतलब वो उनकी जो दूरी जो रहती है उससे वियोग वाली भावना उनमें ज़्यादा रहती है, तो वो उस तरह के वो शेर लिखवाते हैं। और कुछ इसी तरह के अपने देश अपने प्रदेश जो अपना उनका जो गांव रहता है घर रहता है उससे जुड़ी हुई चीज़ें वो पेंट करवाते हैं। जैसे कल एक अजंता जो गुफाएं हैं वहाँ पे एक गांव है अजंता, वहाँ पे एक किला है, तो उस गांव के रहने वाले ने अपने गांव में जो बाहर परकोटा बना हुआ है वो किले की पेंटिंग करवाई थी और वो मैंने कल पेंट किया था। इसी तरह से जो अपनी जो नज़दीकी चीज़ें जो रहती हैं वो उनकी पेंटिंग करवाते हैं। सबसे कॉमन डिज़ाइन से कुछ चीज़ों को कंपलसरी रहती है जो ट्रक पे लिखना है, जैसे ब्लो हार्न, साउंड हार्न, यूज़ डीपर एट नाइट, कीप डिस्टेंस वगैरह कुछ गुड्स कैरियर, ये चीज़ें ज़रूरी रहती हैं ट्रक पे लिखवाना। इसके अलावा कुछ अपने जो शौक़ के लिए अपने शेर शायरी अपने जज्बात को जाहिर करने के लिए अपनी भावनाओं को जाहिर करने के लिए कुछ चीज़ें लिखवाते हैं, तो वो भी हम लिखते हैं। आपलं ऑरेंज कलरचं ईगल वगैरे कोणतं पण बॉडीचा कलर ऑरेंज राहणार, पुढचा शो ब्लॅक राहणार। दुसऱ्यांच्या ट्रकावर बघितलं की तुम्हाला ते काय आपल्या जोडीदारच्या गाड्या आहेत ना, तो हमारे ऊपर है तो क्या लिखवाना चाहते हैं हम। फोटो भी तो अभी हमने सोचा नहीं, पर सोच लेंगे हम सेट को पूछ के। इस पे कोई पेंटिंग वगैरह नहीं है तो आरटीओ पास नहीं करेगा ना फिर। हाँ, उसको आरटीओ पास नहीं करेगा अगर आप कलर वलर कुछ भी नहीं करवाओगे। अच्छा, तो ज़रूरी है करवाना। जरूरी है। Truck art has been around for decades, but Nafis Khan's success has taken the art form to new heights. जब से मेरी ट्रक आर्ट जब मेरा सबसे ज़्यादा फेमस होने के बाद कुछ नए लोगों ने भी इसमें इस फील्ड में उतरे हैं और वो इस काम को सीखना चाहते हैं। इसके अलावा मीडिया भी इस चीज़ को ज़्यादा पसंद कर रही है और वो भी इस चीज़ पे लेके विभिन्न कार्यक्रम करती है, वो इसको दिखाती है, डॉक्यूमेंट्रीज होते हैं, फ़ोटो आते हैं, अखबारों में इसको कवरेज मिला है, टीवी न्यूज़ में भी इसको दिखाया है और विदेशी न्यूज़ चैनल्स भी यहाँ पर आते हैं, वो उन्होंने डॉक्यूमेंट्रीज बनाई है, मेरे इंटरव्यू वगैरह लिए हैं और ये काम धीरे धीरे ज़्यादा लोकप्रिय होता जा रहा है।